हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो 2026। दोस्तों आज हम आपको लेकर चल रहे हैं दिल्ली में स्थित जू यानी चिड़ियाघर। तो इस जू में कैसे आएँ, नियरेस्ट मेट्रो और टिकट प्राइस क्या रहने वाला है, सब इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये जो आपको सामने दिख रहा है जो कि एंट्री गेट है, यहाँ आप अंदर गाड़ी से भी आ सकते हैं क्योंकि पार्किंग की सुविधा है। ये जो आप सामने देख रहे हैं जो कि खाने पीने के लिए एक रेस्टोरेंट जैसा बनाया गया है, तो आप यहाँ बैठ के खाना वाना खा सकते हैं और खाने के बाद मस्त जाके अंदर एंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों ये जो आप सामने QR कोड देख रहे हो जिससे आप ऑनलाइन टिकट बुक करा सकते हैं। इस जू में ऑफलाइन टिकट नहीं मिलता है। टिकट प्राइस की बात की जाए तो एडल्ट के लिए 80 रुपया है और चिल्ड्रन के लिए 40 रुपया और सीनियर सिटीजन के लिए भी 40 रुपया है। 5 साल से छोटे बच्चों के लिए एंट्री फी नहीं है। टिकट लेने के बाद आप अंदर जा सकते हैं। तो हम अभी ऑनलाइन टिकट बुक कर लिए हैं और चेक करा करके टिकट अंदर चलते हैं और आपसे मिलते हैं। दोस्तों अंदर एंट्री के बाद हरा ही हरा दिख रहा है, ग्रीन ही ग्रीन दिख रहा है और सामने देख सकते हैं कई जानवरों का पोस्टर लगाया गया है जो इस जू में पाए गए हैं और काफ़ी लोग अंदर जा रहे हैं घूमने के लिए। तो और आगे चलते हैं, देखते क्या क्या देखने को मिलता है। कई प्रकार के जानवर हैं यहाँ, तो वीडियो में बने रहें लास्ट तक। इस जू में ऑफलाइन टिकट नहीं मिलता है। टिकट प्राइस की बात की जाए तो एडल्ट के लिए 80 रुपया है और चिल्ड्रन के लिए 40 रुपया और सीनियर सिटीजन के लिए भी 40 रुपया है। 5 साल से छोटे बच्चों के लिए एंट्री फी नहीं है।